आइए दोस्तों, आज हम जानेंगे 25 अक्टूबर को क्या हुआ था। 25 अक्टूबर 1955 को दुनिया का पहला माइक्रोवेव बनाया गया था। इसे तपन स्टोव कंपनी ने दुनिया का पहला माइक्रोवेव बनाया था, जो कि घरेलू उपयोग के लिए केवल था। घरेलू माइक्रोवेव बेचा गया था इसे। यह माइक्रोवेव $1295 की कीमत का था। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रिक करंट 220 वोल्ट इकाई का था। माइक्रोवेव में पकाया जाने वाला पहला खाना पॉपकॉर्न था, जो कि हम अक्सर खाते हैं, तथा दूसरा खाना अंडा था, जो कि विस्फोट हो गया था माइक्रोवेव में। आजकल हम सभी माइक्रोवेव में कभी पिज़्ज़ा बनाते हैं, कभी चिकन बनाकर खाते हैं, जो कि हम लोगों को अक्सर पसंद होता है। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर करें।